गाइस ये बच्ची की माँ लेटी होती है, तभी ये लड़का इसके ऊपर से निकल जाता है और हंसता है। तभी यह बच्ची की माँ रेत से घर बनाती है। बच्ची खुश होती है, तभी ये लड़का घर को तोड़ देता है। यह माँ उसे कहती है तो लड़का फावड़े से बच्ची की माँ को मार देता है। बच्ची रोने लगती है। इधर ये लड़का और इसके पिता खुश होते हैं जब यह माँ लड़के के पिता को कहती है और यह पिता उस पर रेत उड़ा देता है। आगे क्या हुआ ये देखने से पहले आप भी ऐसी वीडियो पसंद करते हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करें। यह माँ पिता और बेटे को सबक सिखाने के लिए बाल्टी में रेत भर लेती है और यह माँ बच्ची को पानी की बोतल दे देती है और यह बच्ची आदमी के ऊपर पानी डालने लग जाती है। तभी यह माँ आकर उसके सिर पर रेत डाल देती है।